हम सभी ने कभी ना कभी हिकअप्स यानी कि हिचकी को महसूस किया हुआ है। हमें मालूम है कि हिकअप्स एक अनप्लेजेंट और अनकंफर्टेबल फीलिंग होती है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हिकअप्स आते क्यों हैं? दरअसल हिकअप्स का संबंध होता है डायाफ्राम से और डायाफ्राम का संबंध होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम से। हमारा डायाफ्राम एक ऐसा ऑर्गन है जो रेस्पिरेशन में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। जब डायाफ्राम कंट्रैक्ट करता है तब हम सांस को अंदर लेते हैं। जब डायाफ्राम रिलैक्स करता है तब सांस को बाहर की ओर छोड़ते हैं। कभी कभी जब हम एक बड़ा डिनर या बड़ा लंच लेते हैं तब हमारा स्टमक डिस्टेंट करता है और स्टमक डिस्टेंट करने पर उसके पास में प्रेजेंट डायाफ्राम में इरिटेशन होता है और डायाफ्राम में इरिटेशन होने के कारण डायाफ्राम तेजी से कंट्रैक्ट करने लगता है और डायाफ्राम के रैपिड कंट्रैक्शन के कारण हमें अक्सर खाना खाने के बाद हिचकी आती है। कई बार जब हिचकी लंबे समय तक चल रहे होते हैं तो यह एक सीरियस बीमारी की तरफ इशारा करता है। ये इस बात का इशारा है कि कहीं ना कहीं डायाफ्राम में या रेस्पिरेटरी सिस्टम में या नर्वस सिस्टम में कोई ना कोई डिसऑर्डर है जो डायाफ्राम को इरिटेट कर रहा है। तो याद रखिएगा, शॉर्ट ड्यूरेशन के ही हिचकी चिंता का कारण नहीं है। ये एक टेम्परेरी डायाफ्राम का इरिटेशन है जो जल्द ही ठीक हो जाता है। लेकिन यदि हिचकी बार बार आते हो और लंबे समय तक रहते हो तो डॉक्टर से संपर्क जरूर कीजिए। हिचकी को शांत करने के लिए हम कोई ना कोई रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं। सबसे बेहतर उपाय है सांस को रोक लेना और सांस को रोककर 10 तक काउंटिंग कीजिए। उसके बाद सांस को छोड़ दीजिए। जब आप सांस को रोकते हैं तो आपके लंग्स के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ जाता है और इसका लेवल बढ़ने पर डायाफ्राम अपने आप को रिलैक्स करता है, क्योंकि उसे कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना होता है। एक और टिप आपको बता दूं, अगर आप डायबिटिक नहीं हैं तो हिकअप्स के टाइम पे शुगर यानी कि चीनी यूज कर सकते हैं। इससे मैक्सिमम टाइम हिचकी बंद हो जाती है। स्टडी के टाइम पे स्लीपिंग से कैसे बचे, जानने के लिए लेफ्ट वाली वीडियो पे क्लिक कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो नीचे वाला सब्सक्राइब बटन को दबा दो ऐसे ही ऑसम वीडियोस देखते रहने के लिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।